हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल करंटपुर में। 7 दिन मात्र बचे हुए हैं ओनली आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग के। तो दोस्तों आप लोग बता सकते हैं कि आपकी कितनी वर्ड पर मिनट आ रही है, और हम अपनी भी दिखाएंगे आपको कि कितने वर्ड पर मिनट हमारी टाइपिंग निकल रही है। हम लोग यहाँ पर 3 लोग हैं जो साथ में टाइपिंग करते हैं आरआरबी एनटीपीसी की, और आपको दिखाएंगे किस प्रकार से टाइपिंग हो रही है हमारे यहाँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने अभी फिनिश किया है थोड़ी देर पहले ये पैराग्राफ करके, और मेरी 38 वर्ड पर मिनट आई है 100% एक्यूरेसी। और मेरी जो गलतियां रही हैं इसमें, इस पैराग्राफ में, अगर टोटल मिस्टेक की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 17.5 वर्ड यहाँ पर मेरे गलत हुए हैं, जिसमें से काफी वर्ड स्किप हो गए थे और हाफ मिस्टेक मेरी 13 हुई। अब यहाँ पर सोनू भाई साहब को आप देख सकते हैं, देखिए कितने भयानक तरीके से टाइपिंग कर रहे हैं। आप लोग देख पा रहे होंगे, देखिए कितनी तेज इनकी उंगलियां चल रही हैं। हालांकि इनकी इंग्लिश टाइपिंग है और इनका भी कंप्लीट हो चुका है। तो आपको दिखाते हैं स्कोर सोनू भाई का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोनू भाई साहब की स्पीड देखिए कितनी खतरनाक है। 39.38 WPM है विद 95% एक्यूरेसी के साथ। और ये तो दोस्तों पहला मेथड है, लेकिन जो अपना मेथड लगना है आरआरबी एनटीपीसी का, यहाँ पर आप देख सकते हैं 41 वर्ड पर मिनट 100% एक्यूरेसी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी गलतियां, आप देखिए कितनी कम गलतियां। यहाँ पर देखिए 13 वर्ड ओनली मिस्टेक की हैं टोटल में, और यहाँ पर फुल मिस्टेक है देखिए 9, और सभी स्किप वाले हैं। और जो हाफ मिस्टेक है वो है ओनली 8। क्या बेहतरीन टाइपिंग आ रही है सोनू भाई की हमारे। तो आप लोग देख सकते हैं, इसी प्रकार से आप भी मेहनत करिए, आपकी भी बहुत ही बेहतरीन टाइपिंग निकलेगी। सभी लोगों को शुभकामनाएं हमारी तरफ से। अब यहाँ पर हमारे नितिन भाई साहब को देखिए, इनका थोड़ा स्कोर लो है, लेकिन उनका भी निकल जाएगा इतना हमें मालूम है। अभी इनकी कभी कभी 30 पहुंच जाती है, लेकिन ज्यादा सही नहीं है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हम तीनों लोग अपनी टाइपिंग में लगे हुए हैं। आप लोग भी लग जाइए। धन्यवाद।